एक बंदर बहुत गरीब और भूखा था। जंगल में खाना नहीं मिलता तो वह शहर में आ गया। खाने की तलाश में वह लोगों के बगीचे में घुसकर फल तोड़ने लगा, लेकिन लोग नाराज होकर उसे डंडों से मारते और भगाते। बेचारा बंदर भूख से कमजोर हो चुका था, पर कोई मदद नहीं करता। एक दिन एक दयालु आदमी ने उसे देखा। उसने बंदर को पानी पिलाया, केले और रोटी दी। बंदर धीरे धीरे तंदुरुस्त हो गया और उस आदमी से लगाव हो गया। अब वह बंदर रोज उसी के पास आता और प्यार से खाना खाता।